खेतीबाड़ी कानून का विरोध कर रहे किसानों ने पंजाब च रेलां रोकण तो इलावा नैशनल हाईवे दे टोल प्लाजे घेरदे हुए अपने अंदोलन नूं होर तेज करन दा ऐलान कीता है। अज इत्थे सैकड़े ही किसानों ने लुधियाना चंडीगढ़ टोल प्लाजा पूरी तरह घेरदे हुए टोल मुलाजमां वल्लों वाहनां तों कीती जा रही उगराही नूं बंद करवा दिता। इस दौरान भारतीय किसान यूनियन एकता सिद्धूपुर के जिला प्रधान बलबीर सिंह खीरनिया ने संबोधन करदिया कहा कि किसानों का संघर्ष आने वाले दिनों च होर भी तिखा किया जाएगा। उन्होंने कहा कि जिन्नी देर तक केंद्र सरकार खेती कानून वापस नहीं लैंदी उदों तक किसानों का संघर्ष जारी रहेगा। खीरनिया ने यह भी कहा कि पंजाब के किसानों वालों लगातार अंदोलन जारी रखते हुए मोदी सरकार को खेती कानून रद्द करने की मांग की जा रही है, पर केंद्र सरकार के अड़ियल रवैये ने किसानों को मोर्चे लगाने लिए मजबूर कर दिया है। उन्होंने कहा कि आज पंजाब भर च किसानों का रेल रोको अंदोलन छेवें दिन विच शामिल हो चुका है। किसानों वालों हुण टोल प्लाजिया समेत अडानिया और अंबानिया ग्रुप के अदारे घेरन का फैसला भी लिया गया है। मैं हरदीप सिंह ग्यासपुरा प्रधान ब्लाक मछवाड़ा साहब, असी जिहड़ा टोल प्लाजा अज ब्लॉक करिया वा ਇਹ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਜੋ ਨੀਤੀਆਂ ਨੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਇਆ ਖੇਤੀ ਆਰਡੀਨੈਂਸ, ਇਹਦੇ ਰੋਸ ਵਜੋਂ ਅਸੀਂ ਬੰਦ ਕਰਿਆ। ਇਹ ਜੋ ਸਾਡਾ ਧਰਨਾ ਵਾ ਇਹ ਅਣਮਿੱਥੇ ਸਮੇਂ ਲਈ ਆ। ਇਹ ਜਦ ਤੱਕ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੀ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹ ਨਿਰਵਿਘਨ ਜਾਰੀ ਰਹੂਗਾ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਸਾਡੇ ਰੇਲਵੇ ਟਰੈਕ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਮ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਜੋ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਭਾਈਚਾਰਾ ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਰਗ ਦਾ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪੂਰਨ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਇਸ ਧਰਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਘੱਟ ਤੋਂ ਵੱਧ ਉਮਰ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਮੂਲੀਅਤ ਕੀਤੀ ਆ। ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਗਗਨਦੀਪ ਸ਼ਰਮਾ, ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਮਰਾਲਾ ਸੋਸ਼ਲ ਵੈਲਫੇਅਰ ਸੁਸਾਇਟੀ, ਉਹ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨਾਂ ਦਾ ਜੋ 31 ਯੂਨੀਅਨਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਾਲੇ ਬਿੱਲਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਜੋ ਮੋਰਚਾ ਵਿੱਢਿਆ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸਮਾਜ ਸੇਵੀ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੇਲ ਰੋਕੋ ਧਰਨਾ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਸਮਰਾਲੇ ਸਟੇਸ਼ਨ 'ਤੇ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਸੀ। ਸੋ ਬਤੌਰ ਸੰਸਥਾ, ਬਤੌਰ ਇੱਕ ਸਮਾਜ ਦੇ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਹੋਣ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਪੁਰਜ਼ੋਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸੰਘਰਸ਼ ਹੈ ਇਹਦਾ ਸਮਰਥਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਛੇਤੀ ਤੋਂ ਛੇਤੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕਾਲੇ ਬਿੱਲ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਵਾਪਸ ਲਵੇ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਣਦੇ ਹੱਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ। ਜਥੇਬੰਦੀ ਬਾਈ 31 ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਧਰਨਾ ਲਾਇਆ ਵਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੰਨਾਂ 'ਤੇ ਤੱਕ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚਾਉਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇਹਨੇ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਗਲ ਘੁੱਟਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਆ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਤੱਕ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੋਊਗੀ ਵੀ ਸੁਧਰ ਜਾਓ, ਹਜੇ ਵੀ ਟਾਈਮ ਹੈਗਾ, ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਦੀਆਂ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਹੋਰ ਸਖਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਆਵਾਜਾਈ ਵੀ ਬੰਦ ਕੀਤੀ ਗਈ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਇਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਤੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ ਜ਼ਰੀਆ ਵਾ ਆਵਾਜਾਈ। ਅਸੀਂ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ੇ 2 ਬਕਾਇਦਾ ਖੋਲ੍ਹੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਲੋਕ ਆਵਾਜਾਈ ਨਿਰਵਿਘਨ ਚਾਲੂ ਆ। ਬਿਲਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਹੈ ਨਾ? ਬਿਲਕੁਲ, ਪੇਮੈਂਟਾਂ ਬੰਦ ਨੇ। ਰੋਹਿਤ ਕੁਮਾਰ ਹੈ। ਰੋਹਿਤ ਜੀ, ਆਪ ਯਹਾਂ ਪੇ ਕੌਨ ਸੀ ਕੰਪਨੀ ਕੇ ਅੰਦਰ ਹੈ? ਹਮਾਰੀ ਕੰਪਨੀ ਮੈਸਸ ਨੂਰ ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਨਾਮ ਸੇ, ਜੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਜੋਧਪੁਰ ਕੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈ। ਕਹਾਂ ਪੇ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ਾ ਹੈ? ਯੇ ਗੁਲਾਲ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ਾ ਹੈ। ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ? ਹਾਂਜੀ। ਅੱਜ ਕਿਆ ਹੁਆ, ਕਿਸ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਧਰਨਾ ਲਗਾਇਆ, ਆਵਾਜਾਈ ਮੇਂ ਵਿਘਨ ਡਾਲਨੇ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀ ਹੈ? ਯੇ पंजाब के जो किसान संगठन है, ये किसान संगठनों का बुलाया हुआ धरना है और इनका गुस्सा केंद्र सरकार के खिलाफ है, जो कृषि अध्यादेश में 3 काले बिल बनाए हैं उन बिलों के विरोध में ये धरना प्रदर्शन है। और इस धरना प्रदर्शन से आज जो हमारा पर डे का कलेक्शन होता था वो कलेक्शन इन्होंने टोल फ्री करा दिया। जो किसान नेता यहाँ आए थे वो धरने पर बैठे, टोल फ्री करा दिया। बाकी ट्रैफिक की आवाजाही बराबर चालू है। कितना लॉस होगा पर डे के हिसाब से? पर डे की हमारी लगभग यहाँ से 3800 से लेकर 4000 तक गाड़ियाँ गुजरती हैं और उनका कलेक्शन लगभग आप 3.5 लाख रुपए मान के चले, क्योंकि कलेक्शन तो यहाँ पे ज़्यादा भी हो सकता है कि पीछे अभी बराबर में एक रास्ता डाइवर्जन टोल के बराबर में बिल्कुल जो गुलाल गाँव के अंदर से होकर निकलता है उसकी वजह से पर डे का काफ़ी लॉस पहले ही NHAI को और कंपनी को है। तो उसकी वजह से टोटल राउंड अबाउट जो अपना कलेक्शन है 3.5 लाख रुपए के लगभग है, जो अब बिल्कुल फ्री है इस टाइम। यहाँ पर कितने मुलाजम काम करते हैं? हमारे कंपनी के लगभग 109 लोग
यहाँ पे काम करते हैं पर डे। और ये जत्थेबंदियाँ अनिश्चित समय के लिए धरना लगाएंगी, तो क्या नुकसान होगा आपके? अभी जो किसान नेता आए थे उन्होंने बोला था कि अभी हमारा जो ये प्रदर्शन है 24 घंटे का है, और बाकी अगर ये आगे बढ़ाया जाएगा तो उसकी सूचना आपको दे दी जाएगी। तो अभी हमारे पास में इन्फॉर्मेशन केवल 24 घंटे तक की है, और अगर ये अनिश्चितकालीन होता है तो उसके लिए भी NHI के लिए सूचना दे दी जाएगी। कोई प्रशासन को खबर की इसकी या फिर उच्च अधिकारी को? हाँ, उच्च अधिकारियों को हमने अपनी तरफ से सूचना दे दी है ईमेल के माध्यम से, बाकी प्रशासन मौके पर मौजूद है, उनको सब कुछ देखने में कोई परेशानी है ही नहीं। मैं तजिंदर सिंह राज्यवाल, अज जिहड़ा नैशनल हाईवे 5 दे पिंड कलाल दे लागे टोल प्लाजा, वो असी समूह किसान जथेबंदियों की कॉल से उत्थे धरना लाया। ये धरना असी दस देना चाहते हैं केंद्र की सरकार नूं भी जे वो साड़ी इस मां धरती से साड़ी खेती नूं साड़े खेतां नूं खो के कारपोरेटरां नूं देना चाहुंदी है। अगे ही उन्हें साडे पंजाब का बहुत नुकसान कर दिता है, उन्होंने कारपोरेट घरानियां नूं सातों रोड टैक्स लैके साडियां ही सड़कां बनाईयां गईयां, उत्थे बिना गल तो एक नादरशाही ने यह अपने रिश्तेदारां नूं टोल प्लाजे खोल के देते ने, जिथे लखां दी इक दिहाड़ी दी कलैक्शन है। असी इत्थे धरना इसलिए लाया, असी कारपोरेट घरानियां नूं ते मोदी नूं दस देना चाहुंदे आं भी तू साडी खेती तां छड्ड, असी तेरे कारपोरेटां नूं इत्थों भजा के दम लवांगे, जिहड़े एक जजिए दे तौर ते टोल प्लाजा दे उत्ते सातों टैक्स लिया जांदा है, ये सातों बर्दाश्त नहीं होना। अज असी टोल प्लाजे ते बैठे हाँ, कल नूं असी हो सकदा इन्हां दे रिलायंस दे पंपां ते जाइए, इन्हां दे जिहड़े वड्डे वड्डे मॉल ने उत्थे जाइए। तुहानूं मैं प्रेस दे राहीं दस देना चाहुंदा पंजाब दे वासियां नूं, इस कारपोरेट घराणियां ने अज तुसीं बाजार दे विच दालां दा भाव देख लो, अज तुसीं जाके तेलां दा भाव देख लो, बहुत ज़्यादा बढ़ चुकिया, 200-300 गुणा बढ़ चुकिया। ये जिहड़ा मोदी सरकार ने काला कानून लियांदा जिहदे विच उन्हें स्टॉक लिमिट ऑन असेंशियल कमोडिटीज़ खत्म कर दित्ती, जिहड़ी कि लोकां दे लई बहुत चंगी हुंदी सी, क्योंकि कोई भी उन्हूं स्टॉक नूं होल्ड करके महंगाई नहीं सी क्रिएट कर सकता। अज कारपोरेट घरानियां ने दालां खरीद लईयां, तेल खरीद ले, ते पहला समय दे विच सेंटर दियां सरकारां समय समय से साडी उपज दे वाजब भाव नहीं सी मिलते। साडे मूंगी का जिदा भाव 6200 MSP है, वो साडी मूंगी 2500-2600 नूं नहीं पुछी जाती। सूरजमुखी जो कि एक तेल है वह 5000 के करीब है, वह मंडिया के 3200-2800 नहीं पुछी जाती। इन्हां कारपोरेट घराणियां ने साडे तेल साडे दालां स्टोर कर लिया ने, वह स्टोर करने बाद अज वो मनमर्जी के भाव बेच रही ने। असी दस देना चाहते हैं पंजाब के समुचे हर वर्ग में, जे किसानी ना रही तो हर वर्ग ने डुब जाना है। किसानी दे विच पंजाब दे विच सिर्फ दो फसल ही परचेज होंदिया ने MSP ते, कणक ते झोना। जे ये भी हट गया पंजाब नू 70,000 करोड़ रुपया किसानों नू मिला, पंजाब की आमदन है, ये सुंगड़ के सानू उम्मीद है ये 25-30,000 ही रह जानी है, इहदे विचों 40,000 करोड़ किहदा जाना है? किसानों का ही नहीं जाना, यह समूह मार्केट का जाना, पंजाब का मंदा हाल हो जाना है। इस करके आओ मैं अपील करदा समूह पंजाबियों नूं, आपां कट्ठे होके किसान जथेबंदियों का साथ दईए, जो मोदी के काले कानून रद्द करा सकीए ते पंजाब नूं खुशहाल बना सकीए। प्राइम समराला तो परमिंदर वर्मा अते हनीश कौशल की रिपोर्ट।